हाथ च फाड़ लेना। चलो चलिए शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम फार्मर्स। डेयरी एक्सपो का एंड हुआ है और सबसे पहले मैं फार्मर्स का शुक्रिया अदा करूँगा। 2 दिन में इतना माशाल्लाह रिस्पांस था कि ये भी नहीं याद रहा कि पानी किस टाइम पीना और लंच किस टाइम करना है। आई थिंक सारी टीम का जो नज़र आ भी रही है और जो नहीं भी आ रही, उनका बड़ा बेहतरीन होमवर्क था और एक पूरा हजूम था जिसको माशाल्लाह हमने अपनी बेस्ट एबिलिटी से अकोमोडेट किया। सो अपोलॉजीज़ उन फार्मर्स को जिनको हम उस तरह का टाइम नहीं दे सके। और मेरा ख्याल है माशाल्लाह हिस्ट्री क्रिएट हुई है कि एक स्टॉल पे हमने इतना ज़्यादा नंबर ऑफ़ एनिमल्स बुक करवाया और ऑफ कोर्स उसका ह्यूज क्रेडिट जाता है टीम का जिन्होंने पूरा पीछे होमवर्क किया। डॉक्टर मुजम्मिल साहब का, रॉब का, जो हमने एक पूरा महीना वहाँ ऑस्ट्रेलिया में भी कवर किया। सो थैंक यू। ओवरऑल इसकी शॉर्ट समरी जो वो ये है कि माशाल्लाह इस टाइम हम अपना तकरीबन 75% एनिमल सोल्ड कर चुके हैं और एज ऑफ नाउ हम ये अनाउंस कर रहे हैं कि सेक्स सीमन की बुकिंग टोटली सोल्ड आउट है। तो जो हमने कुछ दिन पहले शाह साहब और इनके साथ वीडियो की थी, वॉज नॉट मार्केट स्टंट, वो हम उस टाइम रियल थे। तो कंग्रेचुलेशंस टू उन फार्मर्स जिन्होंने बुकिंग करा ली और उनका अभी ऑस्ट्रेलिया से इंशाल्लाह मे बोल से सेक्स प्रेग्नेंट एनिमल आ रहा है। और उन फार्मर्स जिन्होंने मिस आउट किया, आई थिंक जिन्होंने मिस आउट बिल्कुल नहीं किया, स्टिल उनके लिए बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि वो ओपन एनिमल और कन्वेंशनल प्रेग्नेंट जल्दी ले सकते हैं। और सिर्फ 25% उनकी स्पेस है। उनका भी शाह साहब कल 200 एनिमल्स कन्वेंशनल भी साइन अप कर रहे हैं। सो मैं इसी के साथ रॉब और ब्रायन का भी थैंक यू करेंगे, स्पेशली ऑस्ट्रेलिया से आए। और आई थिंक दैट वाज इट फॉर मी एंड आई एम सुपर एक्साइटेड जो आज रिस्पांस हमने यहाँ पे देखा। बाकी शाह साहब इसमें मज़ीद ऐड कर देंगे हमारे साथ। बहुत शुक्रिया। ख़ास तौर पे मैं अपने तमाम उन गेस्ट का जिनने हमें विज़िट किया, मैं उनका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि वो यहाँ पे आए। मैं डेयरी एक्सपो एशिया की जो मैनेजमेंट है उनका बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इतना ज़बरदस्त इवेंट किया। आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग इट। और ख़ास तौर पे जो टीम है डेयरी सोल्यूशन की, HRM डेयरीज़ की, जेनेटिक्स ऑस्ट्रेलिया की, और फिर डॉक्टर मुजम्मिल साहब जो ख़ास तौर पे आज तशरीफ़ लाए हमारे पास, और रॉब फ्रॉम जेनेटिक्स ऑस्ट्रेलिया, और ब्रायन जो हैं ये ऑस्ट्रेलिया से तशरीफ़ लाए। मेरा ख्याल है कि ये वो तमाम चीज़ें थी जिनकी वजह से हमें बिल्कुल भी इन 2 दिनों में टाइम नहीं मिला। जिस तरह अभी मुदस्सिर भाई कह रहे थे कि हमें पानी पीने का भी टाइम नहीं मिला। और एट द एंड ऑफ द डे ये भी मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा था कि बहुत सारा फुटफॉल था, लेकिन उसके साथ जो हमने उसको कन्वर्ट किया इनटू सेल्स, तो अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह ने बताया, मेरा ख्याल है कि बहुत बड़ी कामयाबी है कि अभी हमारी नवंबर में शिपमेंट आनी है एंड वी आर मोर देन 70% बुक। So it's a great achievement और hats off to सॉरी इस वक्त ये आपको बहुत सारी आवाज़ें आ रही होंगी क्योंकि एक्सपो अब ख़त्म हो चुकी है और लोग इसको डिसमेंटल कर रहे हैं, लेकिन हमें इसके अलावा कोई जगह नहीं मिली। बट एनीवे आप सबका बहुत शुक्रिया। और मैं ये कहूँगा कि जो बाकी अब हमारे पास जितनी भी जो स्लॉट्स रह गई हैं उनको आप बुक करने के लिए जल्द अज जल्द टीम डेयरी सोल्यूशन और टीम HRM डेयरीज़ के साथ जल्द अज जल्द रब्ता करें और उसको भी बुक करें। थैंक यू। मैं फाइनली अब डॉक्टर साहब का एक मैसेज आपसे लेता हूँ, फिर ब्रायन और रॉब से। और लास्टली जो मैं नहीं कह सका पहले मैसेज में, जो फार्मर्स आए और जिन्होंने हमारा जेनेटिक्स यूज़ किया, मैं अमेज़ था जितना उनका माशाल्लाह कंसेप्शन आया है। और अब हम लुक फॉरवर्ड कर रहे हैं, मैं भी, डॉक्टर साहब भी और डेयरी सोल्यूशन की टीम, कि हम वहाँ पे जाएं जहाँ पे जेनेटिक ऑस्ट्रेलिया का जेनेटिक्स यूज़ हुआ, फिर उनकी अगली जो इंशाल्लाह प्रोजनी आएगी। डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच। आपका बड़ा ऑफ कोर्स रोल है एंड यू स्टैंड अप एंड एज अ फ्रेंड आई एम वेरी गुड टू हैव यू। और दूसरा, जिस तरह आपने एक जो रियलिटी है उसको फिर फार्मर्स तक पहुंचाया, हैट्स ऑफ टू यू एज वेल। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत एक्साइटेड है जी, आज फार्मर्स इतने मिले हैं सुबह से। मैं आज सुबह तकरीबन पहुंच गया था यहाँ पे कोई 9:30 बजे और तकरीबन ये 6:30 का टाइम हुआ जा रहा है और बिल्कुल भी जो है ना जी टाइम नहीं मिल सका। और मैं हैरान हूँ कि बलूचिस्तान से भी लोग आए, फार्मर्स आए, उनके साथ बैठे
और मुझे खुशी इस बात की है कि डेयरी की जितनी हम नो हाउ उनको दे सके आज के छोटे से टाइम पीरियड में, कि लोगों को पता है कि भाई ये डेयरी जो है ये शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं है, इसमें आपको 5 साल का प्लान बनाना पड़ेगा। बहरहाल मैं इनका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, मैंने इनका तरला निकाला जी पूरा, और मैं इनसे मज़ीद फिर कह रहा हूँ इस वीडियो में कि खुदारा को थोड़ी सी हमें सेक्स की कैटल और दे दें। मेरे बहुत फार्मर पीछे पेंडिंग हैं, शदीद पेंडिंग है। अभी कुछ को मैंने ज़बरदस्ती घुसेड़ दिया बीच में, और मुझे ये स्लॉट मिल नहीं रही इनसे, क्योंकि हमारा जो वर्किंग है हमारी, मैं अक्सर ये कहता हूँ मेरे पास इस वक्त 2 हर्ड्स मौजूद हैं ऑस्ट्रेलियन कैटल के 250 के, और मैं बड़ा ही कंफर्टेबल हूँ जी उनके साथ। अमेरिकन हर्ड्स के साथ भी हम काम कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा उन पर चढ़ना पड़ता है, वहाँ पे एफर्ट थोड़ी ज़्यादा है। तो बहुत शुक्रिया जी आप लोगों का कि आप एफर्ट कर रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया से कैटल लेके आ रहे हैं। बाकी इंशाल्लाह जहाँ तक सीमन का ताल्लुक है जी, मैंने इस्तेमाल कर लिया है, हमारे पास प्रेगनेंसीज भी हैं। इंशाल्लाह अपने चैनल पे बच्चों की परफॉर्मेंस जो होगी अगले कमिंग सीज़न में वो आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। तमाम फार्मर हजरात का जो सिर्फ आज दोबारा मुझसे मिलने के लिए आए, कल भी आए थे, कल मैं नहीं था यहाँ पे, उन सब का बहुत शुक्रिया, उनके टाइम निकालने का बहुत शुक्रिया। डेयरी सोल्यूशन का, HRM का बहुत शुक्रिया। मैंने यहीं पे इनके प्लेटफॉर्म पे सारे लोगों को बुलाया, इनका मैंने टाइम भी लिया, इनकी जगह भी मैंने ली। तो अगेन थैंक यू ऑल ऑफ़ यू। तो इंशाल्लाह अज़ीज़ आपसे चैनल पे मज़ीद मुलाकात रहेगी और अपडेट्स आपको देते रहेंगे, और लड़ाई इनसे जारी है। अब ये बताऊंगा आपको हफ्ते तक ये लड़ाई में कौन जीतता है, ये जीतते हैं या हम जीतते हैं। सेक्स की मज़ीद स्लॉट्स लेने में मैं कामयाब होता हूँ या नहीं होता, ये मैं आपसे सून शेयर कर दूँगा। थैंक यू वेरी मच, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू डॉक्टर साहब। अब मैं रॉब को कहूँगा, रॉब आई मीन फर्स्ट थैंक्स, and obviously you're very popular here. To be honest, if you go for election you win. And first of all, thank you for being so humble, and I mean you gave, I know you haven't eaten anything, but I didn't eat anything either, but it's a good thing. What do you think about, what is your experience? I know you attended Dairy Week, but this was something different, I'm sure. Thanks, Hass. Look, it's just a few words. I'd certainly, I've enjoyed every minute of the experience in Pakistan. People have been so friendly towards us. We haven't stopped talking to people. I'd like to thank all of the farmers that came in and spoke to us, wanting some information from Australia. We learnt a lot from the farmers in Pakistan. That's why we wanted to come and learn more about how we can help farmers improve their business. We think we can through our genetics. I'd like to thank the Cloud, sort of the Dairy Solutions about the professionalism of their group is just absolutely fantastic. And certainly thank you very much for everything you did for us. Hass, we've only known each other since January, only met each other since January, but it's been a wonderful experience in meeting you. Your enthusiasm, your passion for Australian genetics is absolutely fantastic. I was really pleased that Brian was able to come along with us as well as one of the leading dairy farmers in the country and a supply of genetic material to us. So, from everybody across Genetics Australia, we're so excited to be working with farmers in Pakistan. I think it's an exciting time in your industry. The young farmers, the people willing to invest in the industry has really been surprising to me, but just so infectious. So thank you for everything that's happened, Hass, and I just really enjoyed it. I don't know if Brian wants to say anything, but thank you very much from me. Thank you, Rob. Thank you, and I think it's another promising news for you as well. That our slot, the sex semen for Australia. I know I was speaking in Urdu. We've sold all the sex semen slot for Australia, so more Australian cattle is coming to Pakistan. So Brian is my friend. He's not part of any organization. He's just a pure farmer, and I get along with him very well. I like his purity, and to be honest, one lady, his wife Jo, she doesn't get that much of a credit, but she's an equal part of Emu Banks, and I think it was her birthday today. So happy, wife. So Joe, if you're listening, happy birthday to you, and you've got a fantastic farm. So Brian, what was your take? I know you've attended Dairy Week, but I know this was different. Yeah, I'd like to thank Huss and Dairy Solutions for the invitation. I found it amazing. The people were so friendly. It was nothing like I thought it would be.
And the young people that are around, it's so infectious. Everyone's so keen to learn, asking questions, and I learnt so much today. So I'd like to thank everyone for inviting me, and hopefully I'll come back in a couple of years and I'll do it again. Why not? So farmers, thank you. अब finally मैं बहुत बड़ा बिलीवर हूँ स्पिरिचुअलिटी का. यस, ये एक्साइटिंग टाइम है. हमने कैटल बुक की, बड़ा क्लोज है हम शिप पूरा सोल्ड आउट होने में. ऑल दोज फार्मर्स, वो मैं उनके लिए दुआ करूंगा और वो हमारे लिए दुआ करें कि जो हमने आपसे प्रॉमिस किया है वो अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम आपको डिलीवर भी कर दें इंशाल्लाह. जेनेटिक्स आपको 3-4 महीने की बात है, आपको इंशाल्लाह पता चल जाएगा कि वो प्रॉमिस इंशाल्लाह डिलीवर होगा. बाकी जो जितना भी इस पूरी टीम को पता था, हमने खुलूसे नीयत से आप तक डिलीवर किया कि उससे जो आपकी सक्सेस आ जाए. सो इंशाल्लाह ताला हम पूरी कोशिश करेंगे. मैं और शाह साहब मई के फर्स्ट वीक में ऑस्ट्रेलिया जाएंगे, खुद कैटल देखेंगे जो है. और इसीलिए हमने एक ही बुल का प्रॉमिस किया था, मे बुल का, बिकॉज उसकी डिमांड भी ज़्यादा थी और उसको सेक्स सीमन के साथ लेके आना भी हमारे लिए लॉट ईजियर है इंशाल्लाह. सो थैंक यू वेरी मच ऑल, थैंक यू टीम. और बाकी वो जो नहीं भी नज़र आए इस टीम में, जिनका नाम मैं ना भी ले सकूँ, जिशान हो गए, अमजद हो गए, मलिक साहब, खावर, थैंक यू टू ऑल. ये सारा होमवर्क है ऑल टू डेयरी सोल्यूशन टीम एंड HRM टीम. गुड लक and inshallah. And Naeem and Fazan, of course, I didn't say the senior names, so because everybody knows them. So Naeem, obviously, you can come here, Naeem. I'm gonna show you Fazan, aa jaye. Malik, you can come. So Malik, most of the people know Malik is my friend. He's also director. Raza, he just flew from Australia just for Dairy Expo. So thank you to all. I know it's been a long live session, but thank you very much. और दोबारा लास्टली हमारे लिए दुआ करेंगे. जो प्रॉमिसेस हमने आपसे दिए हैं, अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम आप तक डिलीवर करें. अल्लाह आपका हामी और नासर. थैंक यू वेरी मच.